नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अपने मोबाइल में रिंगटोन को कैसे चेंज करते हैं। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अपने मोबाइल में रिंगटोन को बदलने के लिए यानी कि चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। सेटिंग्स ओपन करने के बाद अब आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में यहाँ पर आपको एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में अगर 2 सिम लगा होगा तो यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 दिखाएगा। अगर आपके फ़ोन में एक ही सिम लगा होगा तो सिंपल यहाँ पर आपको सिम 1 दिखाएगा और उसके नीचे में आपको एक कस्टम का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको ऑन दिस डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप अपने फ़ोन से कोई भी सॉन्ग या म्यूजिक को लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि ऑन दिस डिवाइस पे क्लिक करना है और आपके फ़ोन में जो भी म्यूजिक या सॉन्ग होगा वो दिख जाएगा। तो यहाँ से उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक रिकॉर्डिंग्स का ऑप्शन मिलता है। अगर आपके फ़ोन में कोई भी आप रिकॉर्डिंग किए हुए हैं तो आप उसको भी रिंगटोन में सेट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक सिस्टम रिंगटोन्स का ऑप्शन मिलता है। आपके फ़ोन में जो भी डिफ़ॉल्ट में रिंगटोन्स दिया गया रहता है वो रिंगटोन दिख जाएगा। अब यहाँ से आपको जो भी रिंगटोन को चेंज करना है, जो भी रिंगटोन को लगाना है, सिंपल आपको यहाँ से उस रिंगटोन को सुनना है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से बारी बारी से सभी रिंगटोन को सुन लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी रिंगटोन पसंद है सिंपल आपको यहाँ से उसको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ से जो आपका रिंगटोन है वो चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल में रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं यानी कि बदल सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।